हेलो भाई लोग, नई वीडियो साथ एक हम लोग आ चुके हैं। आज संडे है तो संडे का मज़ा लेने के लिए हम लोग अपने दंतेवाड़ा से लगभग 4-5 किलोमीटर की दूरी पे हम लोग जा रहे हैं, जहाँ पे मस्त पानी है। थोड़ा गर्मी का एंजॉय करते हैं और मज़ा लेते हैं वहाँ का कि इतना गर्मी में। एक तो संडे छुट्टी मिल गया हम लोग को, हम लोग को टाइम लगा तो हम लोग 3-4 लोग मिल के और बाकी ग्रुप वाले उधर हैं, तो सोचे कहीं छोटा मोटा पिकनिक या फिर टूर पे चले जाते हैं। तो मैं दिखाऊंगा आगे आप लोगों को। अपना पहला स्टेप तो चावल तो बन गया है ना अपना। अब हम लोग चिकन बनाने के फिराक में हैं। ये दोनों भाई लोग हैं जो चिकन बनाने में वो करेंगे और मैं इनका वीडियो बनाऊंगा। कुछ नहीं करूंगा, मैं इनका वीडियो बनाऊंगा सिर्फ। और ये जो हमारे भाई साहब जो पीछे दिख रहे हैं, तो देख सकते हो टमाटर, प्याज, मिर्ची ये सब जो कटिंग करे इन्हीं का कमाल है। अरे हाँ ठीक ठीक, औरत वाला फीलिंग आ रहा है।
खा रहे हो दीपक? मैं खा रहा हूँ नीलॉन्स का नॉनवेज करी मसाला पेस्ट। कैसा टेस्ट? जोरदार। जोरदार, मजा आ रहा है। इंग्रेडिएंट अपना धनिया और ये डला और बाकी सबकी वाट लगा दिया धनिया ने। क्या बोलते हैं अपन, डायलॉग है ना, हल्दी मिर्ची सब मेहनत करते हैं, पूरा जो बटोर देता है कौन है? धनिया। दुकान में धनिया नहीं तो धनिया क्या करेगा, तेरे मेरे प्यार में दुनिया क्या करेगा। ओह, एक बार और प्रेम, एक बार और। दुकान में धनिया नहीं तो दुनिया क्या करेगा, तेरे मेरे प्यार में दुनिया क्या करेगा। जोरदार टेस्ट करेंगे हम। फाइनली हम लोग का खाना बन चुका है। कुछ हमने नया ट्राई किया, जो करी मसाला है इसे हमने डाला है अंदर और आग में भुना है, तो काफ़ी अच्छा स्वाद आया है। मेरा खाना दे भाई। वाह, जोरदार बना, खाना देख के कर रहे हैं। हीट कर दूंगा। अरे सुन, बस कहाँ था? तेरे को ही पूछ रहा हूँ, कहाँ था तू? सोया था? अचानक सपना आया क्या? पार्टी बना रहे बोल के? अच्छा, कैसा लग रहा है चिकन? ये देख, प्रेम भाई साहब बनाए, और ये सोनल भाई साहब, तो वीडियो में देख लेना क्या करता था। प्रेम क्या तुम खिलाया इसको? मेन पार्ट होता है कि बर्तन मांजना, जो सब भग जाते हैं इसमें। और आपको क्या बताऊं मैं, तो जो बाकी सब है वो प्रेम ही दिखाएंगे आपको। प्रेम थोड़ा शकल दिखाएंगे क्या?